हेलो फ्रेंड, कैसे हो? हमारे वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंदर आपसे मैं बात करने वाला हूं Redmi Note 10 डिवाइस के बारे में। बेसिकली पिछले 5-10 दिनों से इसी डिवाइस के बारे में बात हो रही है, क्योंकि जैसे इसको MIUI 13 का अपडेट मिला ना, उसके बाद इस डिवाइस की जो परफॉर्मेंस है वो बिल्कुल कचरा हो चुकी है। और ये पहले वाले अपडेट में भी कुछ डाउनग्रेड थी, लेकिन ये वाला जो अपडेट है ना, मतलब ऐसा लगता है डिवाइस को खराब करने के लिए दिया गया। सबसे पहले तो यदि MI का कोई बंदा देख रहा है तो उन लोगों के लिए एक बात है कि भाई लोग, आप मतलब अपडेट दे रहे हो या डिवाइस की आप यहाँ पर धज्जियां उड़ा रहे हो। मतलब यार, ये डिवाइस है ना, यदि आप इसके अंदर BGMI प्ले करते हो तो ऐसा फील आता है जैसे ये डिवाइस कोई 5-6 हज़ार का डिवाइस है, लेकिन इसके अंदर MediaTek Helio G95 का प्रोसेसर लगा है। उसके बाद एमोलेड डिस्प्ले है, अच्छा खासा रिस्पॉन्स है, अच्छी खासी ब्राइटनेस है, अच्छा खासा इसका टच सैम्पलिंग रेट है। उसके बाद भी BGMI लेग करता है, बीप की साउंड आती है। भाई थोड़ी तो शर्म करो यार। मतलब देख, 14-15 हज़ार का डिवाइस है, उसके अंदर BGMI में बीप की साउंड आती है। और जब आप डिवाइस लॉन्च करते हो उस टाइम आप इसके अंदर BGMI हाई सेटिंग पे खेल कर दिखाते हो, और वही डिवाइस जब कोई यूजर बाय करता है तो उसके सामने बहुत सारे इश्यूज, बीप साउंड जैसे इश्यू आते हैं, और टच वर्क ही नहीं करते, ऐसे इश्यू आते हैं। तो यार आप लोग क्या कर रहे हो? आपका ऑप्टिमाइजेशन इतना कचरा हो चुका है, किसी का मन ही नहीं करता डिवाइस को अपडेट करने का। या तो आप अपडेट नहीं देते हो टाइम पे, या आप अपडेट देते हो तो परफॉर्मेंस को एकदम से कचरा बना देते हो, या आपके डिवाइसेस के अंदर इतने बग आ जाते हैं कि डिवाइस बिल्कुल यूजेबल रहता ही नहीं है। तो ये तो थी गाइस उन लोगों के लिए जिन्होंने इस डिवाइस के लिए अपडेट रिलीज किया। भाई हम लोगों ने डिवाइस पैसे देकर बाय किया है, और जो भी वीडियो देख रहा है उसने भी पैसे देकर ही बाय किया। किसी का कोई रिव्यू यूनिट आपके द्वारा भेजा हुआ नहीं है जिसके अंदर आप इस तरीके से धज्जियां उड़ाए। सो गाइज अब आते हैं हम हमारे फाइनल मुद्दे पे जिस पे हम बात कर रहे थे। यदि गाइज आपका BGMI लेग करे तो आपको दो तरीके अपनाना है। सिक्योरिटी एप्लीकेशन के अंदर आना है, आने के बाद यहाँ पर आना है आपको गेम टर्बो के अंदर। गेम टर्बो के अंदर आने के बाद ये जिस ऐसे इस तरीके से ओपन होता है। अब गेम टर्बो में फीचर तो डाल दिए इन्होंने, और मतलब कि वो तो डाला ही नहीं है वॉइस चेंजर वाला, लेकिन ये गेम टर्बो है ना, सिर दर्द बना हुआ है। इस पे क्लिक कीजिए, इस पे क्लिक करने के बाद इसका गेम टर्बो डिसेबल कर दीजिए। सबसे पहली बात, आपको इसका गेम टर्बो यूज ही नहीं करना, डिसेबल कर देना है। उसके बाद गई यहाँ पर डार्क मोड दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन नीचे देखिए आपको एक परफॉर्मेंस मोड दिखाई दे रहा है। ये जो परफॉर्मेंस मोड है ना, अभी ये वर्क क्यों नहीं कर रहा है भाई? क्या हो गया तेरे को? गेम टर्बो ऑन करना पड़ेगा। अच्छा, ये रहा परफॉर्मेंस मोड। ये जो ऑप्टिमाइजेशन दिखा रहा है ना, ये ऑप्टिमाइजेशन नहीं है गई, ये बग है एक तरीके का। इस ऑप्टिमाइजेशन को ऑफ कर देना है, गेम टर्बो को डिसेबल कर देना है बिल्कुल। ये हो चुका है अब आपका गाइस गेम टर्बो डिसेबल। जैसे आपका गेम टर्बो डिसेबल हो जाता है, उसके बाद सिक्योरिटी एप्लीकेशन को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद बैटरी एंड ऑप्टिमाइजेशन के अंदर आइए। और ये जो ट्रिक है गाइस, में Redmi 7 जो डिवाइस था, सबसे पहले मैंने इस ट्रिक को उस डिवाइस के अंदर यूज किया था। उसके अंदर 232 वाला जो डिवाइस था, उसके अंदर आ रहा था बीप साउंड। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको अल्ट्रा बैटरी सेवर को ऑन कर देना है। ये ऑन होने के बाद आपकी डिवाइस की जितनी भी एक्टिविटीज है, जो भी सॉफ्टवेयर बग है, उनको सबको ये रीस्ट्रिक्ट पे डाल देगा, कुछ भी आपके सामने अड़चन नहीं करेगा। उसके बाद इस तरीके का इसका जो मेन्यू आपके सामने आ जाएगा। सिंपल आपको यहाँ पर प्लस का आइकन दिखाई देता है, प्लस के आइकन पे आइए, नीचे आपको BGMI मिल जाएगा। मेरे डिवाइस के अंदर हाइड है, इस वजह से यहाँ पर शो नहीं करा है। आपको यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर MX प्लेयर ऐड करता हूँ, इस तरीके से कीजिए, ओके कीजिए, डन कर दीजिए। डन करने के बाद यहाँ पर आपका BGMI ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप BGMI खेलिए, 101% आपका डिवाइस लेग नहीं करेगा। इस चीज़ को मैंने बार बार टेस्ट किया, और आज भी मैंने इसके अंदर तकरीबन 1-1.5 घंटे गेम खेला था, लेकिन डिवाइस बिल्कुल भी लेग नहीं करता है अल्ट्रा बैटरी सेवर के अंदर। तो इसके अंदर ऐड कीजिए, उसके बाद खेलिए। आपका जो खेलने का जो एक्सपीरियंस है ना परफॉर्मेंस का, वो एकदम नेक्स्ट लेवल का हो जाएगा। और गाइस अब यदि आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी है तो मेरी प्रॉब्लम एक जरूर सोल्व कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, अपना ख्याल रखिए।